حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرض ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين مولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا إن شاء الله الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين المعصومين المظلومين المنتقمين المكرمين أما بعد وكفى بالموت واعظا مرحوم کی مغفرت کے لیے آپ حضرات کی سلامتی کے لیے مرحوم کے ملحقین خصوصی طور پر ان کے فرزند ارجمن مولانا موصوف کی صحت و سلامتی کے لیے بلند آواز میں صلوات پڑھ دیں محمد اللہ علیہ وسلم. عزیزان گرامی, مشہور و معروف فقرہ ہے جو مولا کائنات کی زبان اقدس سے نکلا ہوا فقرہ ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اگر انسان کی ہدایت کے لیے 124,000 انبیاء بھی نہ آتے, امامت کا سلسلہ بھی قائم نہ ہوتا, تب بھی انسان کو سدھرنے کے لیے موت ہی کافی. انسان جو دوسروں کو دیکھتا ہے, ان کے انجام کو دیکھتا ہے, یہی انسان کے لیے درس ہے اپنے آپ کو سدھارنے کے لیے. اور ایک مقام پر مولا متقیان بیان فرماتے ہیں کہ عجب تو لمن نسی الموت وہو یر الموت, مجھے مجعلی کو تعجب ہے اس بات پر کہ انسان موت کو بھلا دیتا ہے در حالی کے سینکڑوں جنازے اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے. اب دیکھیں ماشاءاللہ سے کافی مومنین یہاں جمع ہیں. ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ مرحوم کے جنازے میں, تشییع جنازہ میں اتنے لوگ تھے, سینکڑوں لوگوں نے مرحوم کو دفن کیا, قبر تک پہنچایا, قبر میں اتارا, تو سینکڑوں لوگوں نے مرحوم کو قبر تک نہیں پہنچایا بلکہ سینکڑوں لوگوں کو مرحوم نے پیغام دیا ان کا اصلی ٹھکانہ کیا ہے. سینکڑوں لوگوں کو مرنے والا یہ بتاتا ہے کہ تمہاری اصلی منزل کیا ہے. تو یہ انسان کو سدھرنے کے لیے موت ہی کافی ہے. تو مولا کائنات جیسا انسان تعجب کرے کسی کے موت کے بھلا دینے پر. اور بس آخری یہ حدیث تبرکن, پیغمبر ختمی مرتبہ احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اکیس الناس من ذکر الموت فی کل یوم 20 مرہ. پیغمبر فرماتے ہیں کہ سب سے بڑا چالاک انسان وہ ہے جو روزانہ کم از کم 20 مرتبہ موت کو یاد کرے. کم سے کم کیوں اتنا تاکید کی گئی ہے موت کو یاد کرنے کی؟ اس کی تنہا وجہ یہ ہے کہ انسان جتنا زیادہ موت کو یاد کرتا ہے اتنا اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتا ہے. انسان کا ذہن جب موت کی طرف جاتا ہے, اپنے انجام کی طرف جاتا ہے, تو گناہوں کی طرف اس کا ذہن نہیں جاتا. بہرحال عزیزان گرامی, ایک مرحوم کا انتقال ہوا, چاہنے والے جمع ہو گئے, دور دور سے مومنین یہاں تشریف فرما ہیں, اعزاء و اقارب سب آ گئے. کیوں؟ اس لیے کہ مرحوم کے اہل خانہ کو تسلی دینا ہے, مرحوم کے فرزند کو تسلیت پیش کرنا ہے. ہر ایک آدمی یہی سوچ کر آتا ہے
कि हम जाएंगे मरहूम के अहले खाना को तसल्ली देंगे, तसलियत पेश करेंगे। और हर आदमी यही सोच कर आता है कि हम जाएंगे, कम से कम हम जब पहुंच जाएंगे तो मरहूम के घर वाले हमें देखकर थोड़ा सा सुकून हासिल कर लेंगे। मोमिनीन जमा होते हैं तशिये जनाजा में, तो कितना अजीब मंजर होता है कि जनाजा आगे जा रहा होता है, पीछे मोमिनीन होते हैं। तो दुनिया का दस्तूर यही है कि जब कोई इंसान दुनिया से जाता है तो मरने वाला एक होता है, उठाने वाले बहुत सारे होते हैं, लेकिन तन्हा वाकई करबला ऐसा है। ऐसा वाकया है कि जहां लाश 71 लेकिन उठाने वाला अकेला हुसैन। कभी अपने अजीज दोस्त हबीब इब्ने मज़ाहिर का लाशा उठा रहा है, कभी जान का लाशा उठा रहा है, कभी अपने कड़ियल जवान अली अकबर का लाशा उठा रहा है। अल्लाह अकबर। ये गुर्बत कोई पूछे तो सैयद सज्जाद से पूछे। मशहूर वाकया है कि मदीने में जब चौथे इमाम थे तो एक शख्स आता है, वो लोगों से पैसा मांगते हुए, भीख मांगते हुए ये कहता है, अय्युहन नास इरहमूनी अना रजुलुन गरीब। ए मदीने वालों, ए मुसलमानों, मैं एक गरीब इंसान हूं, मैं मुसाफिर हूं, मैं परदेसी हूं, मेरे ऊपर रहम करो। जैसे ही लफ्ज गरीब को सुना, चौथे इमाम का दिल भर आया, अपना सीना पीटते हुए उसके करीब आए, कहा तूने अभी क्या कहा? कहा मैं एक मर्द मुसाफिर हूं, मैं गरीब हूं। एक मतलब इतना सुनना था, चौथे इमाम ने कहा, क्या तू इतना भी गरीब है कि अल्लाह करे तुझे अगर यहां मौत आ जाए तो तुझे कोई दफनाने वाला भी ना होगा, कोई कफन भी नहीं देगा। इतना सुनना था, वो कहता है कि फरजंदे रसूल आप कैसी बात कर रहे हैं, मैं मुसलमानों के शहर में हूं, मुझे पूरा यकीन है कि अगर मैं यहां मर जाऊं तो लोग मुझे कफन भी दे देंगे, मेरे लाशे को दफना भी देंगे। कहा फिर गरीब तू नहीं है, गरीब तो मेरा बाबा है। अरे नवासे रसूल मुसलमानों के शहर में मारा गया, लेकिन कोई ना था जो मेरे बाबा को गुस्ल देता, अरे कोई ना था जो मेरे बाबा को कफन पहनाता। अल्लाह अकबर। आजादारो ये मंजर देखिए, एक मरतबा पांचवे इमाम बयान करते हैं, अल्लाह अकबर कितनी गुर्बत है। पांचवे इमाम बयान करते हैं, और दुनिया का दस्तूर भी यही है, हर बाप अपने बेटे से यही वसीयत करता है, बेटा मेरे लाशे को जरा धूम से उठा देना, मेरे जनाजे में लोगों को जमा कर देना। हर एक की ख्वाहिश होती है, लेकिन हाय पांचवे इमाम बयान करते हैं कि जब मेरे जद हुसैन आखिरी रुखसत के लिए आए तो मेरा कमसरी का आलम था, मेरा बाबा गशी के आलम में था, मेरी फूफी जैनब ने से बेदार किया। एक मर्तबा जैसे ही बेदार हुए, एक मर्तबा मौला हुसैन मेरे जद हुसैन ने कहा, ए बेटा मैं रुखसत आखिर के लिए आया हूं, जा रहा हूं। अब देखिए पांचवे इमाम कहते हैं कि मेरे जद हुसैन ने यह वसीयत नहीं की कि बेटा सैयद सज्जाद मुझे गुस्ल दे देना, मुझे कफन पहना देना, मेरे जनाजे को दफन कर देना। पांचवे इमाम कहते मेरे जद हुसैन ने एक ही वसीयत की, एक मर्तबा कहा बेटा सैयद सज्जाद मेरे पास ज़ैनब की चादर छिन जाएगी, जरा सब्र कर लेना, तुम्हारी बहन सकीना के रुखसारों पर तमाचे लगेंगे, सब्र कर लेना। अल्लाह अकबर। अज़ादर मौला हुसैन रुखसत आखिर के बाद जब घोड़े पर सवार होकर मैदान की तरफ निकलना चाहते हैं, बस मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि मरहूम की एक बेटी आलम गुर्बत में भी है, परदेश में भी है, पता नहीं कितनी उसको अपने बाप की याद आती होगी। अल्लाह अकबर। आज़ादारो मौला हुसैन जब सवार होकर निकलना चाहते हैं तो जानवर है वो घोड़ा है जो आगे नहीं बढ़ता, एक मर्तबा मौला हुसैन
ने कहा, ए गुलजना मुझे मालूम है, अरे तू भी मेरी तरह 3 दिन का भूखा प्यासा है, लेकिन ये तेरी आखिरी जहमत है, इसके बाद हुसैन जहमत नहीं देगा। इतना सुनना था जबाने बेजबानी से अपने पैरों की तरफ इशारा किया, तो मौला हुसैन ने क्या देखा कि एक 4 साला बच्ची अरे घोड़े के पैर से लिपटी हुई है। मौला हुसैन घोड़े से आए, एक मर्तबा सकीना से कहा, बेटा तुमने खैमों में रुख्सत कर दिया था, अब बात क्या है? अल्लाह अकबर, मरहूम फलसफी कहते हैं इसकी वजह यह थी कि सकीना को मालूम था कि खैमे में दूसरे यतीम बच्चे हैं, हुसैन दस्ते शफकत फेरेंगे तो दूसरे यतीम बच्चों का दिल टूट जाएगा। एक मर्तबा सकीना ने बाहर आके ये काम लिया, कहा बाबा अगर हो सके तो आप बैठ जाइए, इसलिए कि सुबह से जो भी गया वो वापस नहीं आया, अब जा रहे हैं तो वापस नहीं आएंगे। बाबा मेरी ख्वाहिश ये है कि आप जरा बैठ जाइए। मौला हुसैन बैठ गए, कहा बाबा मुझे अपनी आगोश में ले लीजिए, आगोश में ले लिया। एक मर्तबा सकीना ने कहा, बाबा अब मेरे सर पे ऐसे हाथ फेरिए जैसे कोई आदमी कोई शख्स किसी यतीम बच्चे के सर पे हाथ फेरता है। बाबा बाप के बाद कौन होगा जो हमें मुसीबतों से बचाएगा? मौला हुसैन ने कोई जवाब नहीं दिया, तो एक मर्तबा सकीना ने कहा, या अबता रुद्दना इला मदीना जद्दना। मौला हुसैन ने कोई जवाब नहीं दिया कि कौन दुर्रों से बचाएगा, कौन ताजियानों से बचाएगा, इसलिए मौला हुसैन को मालूम था कि मेरी शहादत के बाद सकीना को कोई ताजियानों से नहीं बचा सकता। तो सकीना ने खुद ही जवाब में एक जुमला कहा, बाबा रुद्दना इला मदीना जद्दना, बाबा हमें नाना के शहर पहुंचा दीजिए, अरे हम वहां आराम से रहेंगे। बस मौला हुसैन गए, मौला हुसैन ने जंग की आवाज कुदरत आई, ए हुसैन जंग के जौहर बता दिए, अब सब्र के जौहर दिखा देना। मौला हुसैन ने तलवार को नियाम में रखा, रिवायत के जुमले हैं, जैसे ही मौला हुसैन ने तलवार को नियाम में रखा भागी हुई फौज वापस आई। मैंने उस्ताद ज़ैगम रज़वी से सुना है, वो कहते हैं कि जैसे ही मौला हुसैन ने तलवार नियाम में रखी तो 4000 तीर अंदाजों ने मौला हुसैन का नशाना लिया। मुझे नहीं मालूम कितने तीर लगे, बस रिवायत में इतना ही मिलता है कि जब घोड़े से जमीन पर आए तो लाशा ना जमीन पर था ना जीन पर था, तीरों पर मुअल्लक था। मौला हुसैन की शहादत हो गई। शामे गरीब आई, बस आखिरी 2-4 जुमले, शामे गरीब आई, एक मर्तबा क्या देखा कि सकीना के कुर्ते में आग लगी हुई है। हमीद इब्ने मुस्लिम कहता है कि बच्ची के कुर्ते में आग लगी, मुझसे रहा ना गया, मैंने रिवायत लिखना बंद कर दिया, किताब और कलम रख दिया, बच्ची का पीछा करता गया, बच्ची दौड़ती हुई गई। आखिर वो वक्त आया कि एक बच्ची थी तो थक के खड़ी हो गई, अब जब खड़ी हो गई तो मुझे यकीन हो गया कि ये थक चुकी होगी, अब मैं आग बुझा दूंगा। लेकिन मैं एक कदम आगे जाता था, वो बच्ची एक कदम पीछे चली जाती थी। एक मर्तबा बच्ची ने कहा, तू करना क्या चाहता है? कहा, मैं आग बुझाने के लिए आया हूँ। कहा, हम आले मोहम्मद हैं, हमें हाथ ना लगाना। हमीद इब्ने मुस्लिम कहता है, मैंने खाके करबला को उठाया, बच्ची के कुर्ते की आग को बुझाया, बस एक सवाल वो करता है, ए बीबी, ए हुसैन की बेटी, मैं तो आग बुझाने आ रहा था, मैं आगे बढ़ता गया तो तू पीछे क्यों चली जाती थी? सकीना गुर्बत भरा जवाब देती है, अरे बाबा की शहादत के बाद जो भी मेरे पास आया या उसने ताजियाना लगाया या तमाचे लगाया या दुर्रे उसने बरसाए। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ। خدایا محمد والے محمد کے صدقے میں مرحوم کی مغفرت فرما، آمین।
मरहूम को जवार मासूमीन में जगह इनायत फरमा, मरहूम के तमाम रिश्तेदार बिलखसूस उनके औलाद को सब्र जमील अता फरमा, दुनिया भर में जो मोमिनीन मोमिनात परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा, जो बीमार हैं शिफाए कामिल आजिल अता फरमा, तेरी आखिरी हुज्जत के ज़हूर में ताजील फरमा, हम सब को उनके आवाज़ अंसार में शुमार फरमा।